بمنه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني فقد أطاعني، ومن أطاعني كان معي في الجنة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده يستغفر الله. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. جو دین محمد کا طلبگار نہیں ہے، جو دین محمد کا جنت کا وہ حقدار نہیں ہے، سچ پوچھو تو جنت کا سرکار مدینہ کے سوا حشر میں کوئی، سرکار مدینہ کے سرکار مدینہ کے سوا حشر میں کوئی، اس امت عاصی کا مددگار نہیں ہے، اس امت عاصی کا مائک والے آپ کا مائک بہت اچھا ہے، آپ ایک سسٹم پر مائک بلائیے، آواز کو صاف کیجئے اور مجمع بالکل سن بھی لے سمجھ لے، آپ کا مائک کامیاب کر دے گا جلسے کو. اللہ آپ کو جلسے کی وجہ سے کامیاب فرمائے. بہت خوبصورت جلسہ آپ کا ہے، ایسا محسوس ہو رہا ابھی جلسہ شروع ہو رہا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آپ سے زیادہ آپ کے بچے کو مبارکبادی دیتا ہوں کہ جاگ رہے. اگر یہ سو جاتے تو بستر پر پیشاب کر کے گنگا بہا دے. اللہ کا شکر آج بستر بچا ہوا ہے. ان کے واسطے بسم اللہ میں دعا کیجیے، اللہ ان کو علم سے اور غور سے مالا مال فرمائے. سننے کے لیے مکمل تیار ہے، ذرا ہاتھ لائیے انشاءاللہ. بیچ کے ساتھ چھوڑ کر کے بات کریں آپ جائیے انشاءاللہ. تین سوالوں سے میں اپنے پیغام کو شروع کرنے کے لیے جا رہا ہوں. آپ کو بائی پاس لے جا رہا ہوں، بالکل تھوڑا سا ساتھ کے جلسہ آپ کا نکل جائے گا. بالکل خوبصورت منظر آپ کے سامنے آنے والا ہے دستار بندی کا. اس سے پہلے چند سوالوں سے میں اپنے پیغام کو شروع کرنے کے لیے جا رہا ہوں. رمضان کس کو کہتے ہیں؟ شعبان کس کو کہتے ہیں؟ میرا پہلا سوال ہے. رمضان کس کو کہتے ہیں؟ شعبان کس کو کہتے ہیں؟ یہ میرا پہلا سوال ہے. دوسرا سوال ہے، کون سی رات افضل ہے؟ کون سا دن افضل ہے؟ کون سا مہینہ افضل ہے؟ یہ میرا دوسرا سوال ہے. تیسرا سوال ہے، بالکل سیٹنگ کر رہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، ذرا سیٹ کر رہا. اگر سارے لوگ سوال کر دیں گے تو جتنا بنائے گا نہیں پہلی بات اپنا بنا رہا ہے. آپ کو ادھر دھیان دیجیے، کون سی رات افضل ہے؟ کون سا دن افضل ہے؟ کون سا مہینہ افضل ہے؟ یہ میرا دوسرا سوال ہے. تیسرا سوال ہے، شب برات کو اللہ نے ظاہر کر دیا، شب قدر کو اللہ نے چھپا دیا، کسی کو چھپایا، کسی کو ظاہر کیا، کس کا راز کیا؟ شب برات کو ظاہر کر دیا اور شب قدر کو چھپا دیا، کسی کو چھپایا، کسی کو ظاہر کر دیا، اس کا راز کیا ہے؟ تیسرا نمونہ لے کر کے آ رہا ہوں. حلوہ بناتے ہیں شب برات میں، کھاتے ہیں، اس میں دو خرابی ہے ان شاء اللہ. حلوہ جب کر کے کھائیں گے آپ نہیں ان شاء اللہ. سمجھ میں آ رہا ہے، بسم اللہ میں چور کی چوری پکڑی جا رہی ہے. حلوہ کھانے پر دو خرابی ہوتی ہے. دو خرابی کیا ہے؟ پہلی اور دوسری، یہ میں آپ کو بتانے کے لیے جا رہا ہوں. آخری سوال آپ سے ہے،
शबे बारात तीन चीजों का नाम है, इसके अलावा किसी चीज का नाम है? पहली और दूसरी तीसरी चीज क्या? इंशाल्लाह मुकम्मल तैयार है, थोड़ा तैयार है, थोड़ा तैयार है, इंशाल्लाह आप फिर भी आ चुका है। आप लोगों को रांची नहीं जाना चाहिए, आप पागल हैं, फूल पागल आप। ध्यान दीजिएगा सवालों से, मैं अपने पैगाम को शुरू करने के लिए कहा। शाबान किसको कहते हैं? रमजान किसको कहते हैं? शाबान कहते हैं जिसमें रहमत तकसीम होती है, बरकत तकसीम होती है, रहमत का बंटवारा होता है, लोगों में बांटी जाती है, इसको शाबान कहते हैं। रमजान कहते हैं जिसमें नेकी को जला दिया जाता है, गुनाह को जला दिया जाता है, नेकी कबूल की जाती है, गुनाह माफ किया जाता है, इसको रमजान कहते हैं। दूसरा सवाल आपसे था, कौन सा दिन अफजल है, कौन सी रात अफजल है, कौन सा महीना अफजल है, कौन सा दिन अफजल है? अरफा का दिन। कौन सा दिन अफजल है? आशूरा का दिन। कौन सा दिन अफजल है? ईद का दिन। कौन सा दिन अफजल है? बकरीद का दिन। कौन सी रात अफजल है? कौन सी रात अफजल है? अरफा की रात। कौन सी रात अफजल है? ईद की रात। कौन सी रात अफजल है? बकरीद की रात। कौन सी रात अफजल है? शबे बारात। कौन सा महीना अफजल है? रजब। कौन सा महीना अफजल है? रमजान। कौन सा महीना अफजल है? मुहर्रम। कौन सा महीना अफजल है? शाबान। चौथा नमूना लेकर के आ रहा है, हलवा किसी को छुपाया, किसी को जाहिर कर दिया, शबे बारात को जाहिर कर दिया कि 15 तारीख है, रात में जागो, इबादत करो, लेकिन शबे कदर को छुपा दिया। कौन सी रात है मुतय्यन करके नहीं बताया, किसी को छुपाया, किसी को जाहिर किया, राज किया है। शबे कदर कहते हैं नजात की रात, छुपा दिया ताकि इसी रात पर भरोसा करके मुसलमान बैठ न जाए, और शबे बारात कहते तौबे की रात ताकि बंदा जल्दी से तौबा कर ले, अपना मसला हल कर ले, इसको जाहिर कर दिया, उसको छुपा दिया। दूसरा नमूना लेकर क्या रहा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। सवाल था हम शबे बारात में हलवा खाते, शाबानी से शुरू कर दीजिए, इतना बच्चे को खिलाइए कि खाते खाते घर की मुर्गी दाल बराबर हो, शाबान से शुरू कर दीजिए। 15 शाबान को अगर आप हलवा खाएंगे, साल भर छोड़ेंगे हलवा खाएंगे 15 शाबान को, वो खराबी है, अकीदा भी खराब हो जाएगा, अमल भी खराब होगा। अकीदा इसलिए खराब होगा कि आपने हलवा को इबादत समझ लिया, अमल इसलिए खराब होगा, अमल नमाज का नाम था आपने हलवा को समझ लिया, हलवा खाने के बाद आदमी को नींद आती है, रात का जलवा ही खत्म हो जाता है। इंशाल्लाह हलवा जम करके खाएंगे, हाथ धरा दिए इंशाल्लाह। आखिरी सवाल था आपसे कि शबे बारात सिर्फ तीन चीजों का नाम है, इसके अलावा रात में जागना, इबादत करना, दिन में रोजा रखना, मौका मिले तो कब्रिस्तान जाना, मुर्दों के लिए साले सवाब करना, सिर्फ तीन चीजों का नाम शबे बारात है। मोहब्बत का जुनून बाकी नहीं है, ओ दिल वो आरज़ू बाकी नहीं है, नमाज रोजा कुर्बानी हज ये सब बाकी है तो बाकी नहीं है। हकीकत खुराफा, हकीकत खुराफा तुम्हें खो गई, हकीकत खुराफा तुम्हें खो गई, ये उम्मत रिवाया तुम्हें खो गई, हकीकत खुराफा तुम्हें खो गई, बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है, अंधेर है मुसलमान ही रात का ढेर है। शाबान के हवाले से नमूना दे रहा हूँ, 2 से 3 मिनट में गुजर जाएगा, सुनने के लिए मुकम्मल तैयार है, बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा है इंशाल्लाह। 3 मिसाल दे रहा हूँ, ध्यान रखिए। ये जो शाबान का महीना आता है, शबे बारात आती है, अल्लाह प्लान बनाता है साथ भर के लिए, किसको क्या देना है, किससे क्या लेना है, कौन मरेगा कौन जिएगा, प्लान बनता है। दूसरे नमूने को जरा ध्यान से सुनिएगा, शबे बारात आ गई, रात में आदमी जागा, खुदा ने अपनी निगाहे करम उस पर डाल दिया, उसके दिल को पाक साफ कर दिया, साल भर वो पाक साफ रहता। तीसरा नमूना जरा ध्यान से सुनिएगा,
आदमी रात में जाग रहा है, उम्र भर के लिए सो रहा है, उसका लिस्ट जिंदा से निकल करके मुर्दे की लिस्ट में चला गया, उसको खबर नहीं है, वो अपने को जिंदा समझ रहा है, जबकि जिंदा की लिस्ट से निकल करके मुर्दा की लिस्ट में पहुंच गया। तो तीन मिसाल दे रहा हूं, बहुत ध्यान सुनिएगा। पहली हदीस आ रही है, ये जो रजब का महीना है, हदीस कहती है कि अल्लाह का महीना, ये जो शाबान का महीना है, हदीस कहती है रसूलुल्लाह का महीना, ये जो रमजान है कि रसूलुल्लाह के उम्मती का महीना। दूसरी हदीस ला रहा हूं, बहुत ध्यान सुनिएगा, रजब और रमजान के बीच में एक महीना है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब हमारा उम्मती खुदा का बंदा जमीन पर अमल करता है, फरिश्ते खुदा तक उस अमल को उठा करके पहुंचाते हैं। तीसरी हदीस आ रही है, ये जो रजब का महीना है, ये किसकी तरह है? कुरान की तरह है। ये जो रमजान का महीना है, ये खुदा की तरह है। ये जो शाबान का महीना है, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तरह है। चौथे नमूने को जरा ध्यान से सुनिएगा, चार रात आती है, बंदा जागता है, इबादत करता है। चार रात आती है, बंदा जागता है, इबादत करता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं आसमान से रहमत के दरवाजे खुल जाते हैं। वो चार रात क्या है? ईद की रात। वो चार रात क्या है? बकरीद की रात। वो चार रात क्या है? अरफे की रात। वो चार रात क्या है? शबे बारात। इंशाल्लाह जुमा जुमा नमाज पढ़ेंगे हाथ भाई, इंशाल्लाह कभी पढ़ेंगे कभी छोड़ेंगे हाथ भाई, इंशाल्लाह हमेशा पढ़ेंगे क्या? जलसा ज्यादा देर तक नहीं चलेगा, ध्यान दीजिएगा। दो तीन दूसरी दूसरा नमूना लेकर के आ गया। हजरत अली फरमाते हैं सबकी मगफिरत हो जाती है, आठ आदमी की मगफिरत नहीं होती। शाबान के महीने में सबकी माफी हो जाती है, आठ आदमी की माफी नहीं होती। वो आठ बदनसीब कौन है? मैं आपके सामने लाइन बलाइन ला रहा, आठ आदमी की माफी नहीं होती। पहला आदमी मुशरिक, शिर्क की वजह से उसकी माफी नहीं होती। दूसरा आदमी कीना रखने वाला, भाई से कीना रखता है, दूसरे मुसलमान से कीना रखता है, पड़ोसी से कीना रखता है, अपने भाई से रिश्तेदार से कीना रखता है, कीने से सीना साफ नहीं है, अल्लाह को इस आदमी की जरूरत नहीं, माफी नहीं। तीसरा आदमी तखने से नीचे पायजामा है, तखने से नीचे पैंट है, तखने से नीचे लुंगी है, तकब्बुर की वजह से इसकी माफी नहीं। माँ बाप का नाफरमान है, माफी नहीं होती। शराबी है, शराब की वजह से माफी नहीं होती। जिनाकार है, जिना की वजह से माफी नहीं होती। रिश्ता तोड़ने वाला है, रिश्ता तोड़ने की वजह से माफी नहीं होती। सास ससुर को खुश रखेगा हाथ लाइए इंशाल्लाह, शादी पर मेहरबान होंगे हाथ लाइए इंशाल्लाह। है बुराई जहर का लेना का, है बुराई एक तो दाग का, पल आज जो कुछ बोया है काटेगा कल, तेरे कामों के मिलेंगे तुझको पल, कर सका तो क्यों रहा अब कर क्यों पछताए, कर सका तो क्यों रहा अब कर क्यों पछताए, बोए पेड़ बबूल का, बोए पेड़ बबूल का, अम्मा कहाँ से पाए, अम्मा कहाँ से पाए, पाथे दिन पाथे गए हर सखियों नहीं, अब पछताए हो तो क्या, जब चिड़िया चुग गई खे, चिड़िया चुग गई खे। रमजान के हवाले से सुना रहा हूँ, आप सोचेंगे रमजान पानी में दे, अभी सुना देता हूँ ताकि आप तैयार हो जाए, आपका रमजान कबूल हो जाए। ध्यान से सुनिएगा, रमजान क्या है, रोजा आदमी क्यों नहीं रखता और रोजे में गुनाह क्यों करता, सुनने के लिए तैयार है? तीन मिनट में नमूना कर जाएगा, आप रहिए इंशाल्लाह। बहुत खूबसूरत मुताला आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूँ। रोजा है क्या? हम नमाज पढ़ते हैं गैर मुस्लिम भी देवी देवता के लिए नमाज पढ़ते हैं, हम माल खर्च करते हैं अल्लाह के लिए, वो भी देवी देवता के लिए माल खर्च करते हैं, हम हज करते हैं वो लोग भी हज करते हैं, लेकिन एक काम जो वो नहीं करते वो हम करते हैं, रोजा नहीं रखते हम रोजा रखते। दूसरे नमूने को जरा ध्यान से सुनिएगा, आदमी नमाज पढ़ा उसको मजा मिल रहा है, आदमी जकात दे रहा है ताकि उसको सखी कहा जाए उसको मजा मिल रहा है, आदमी हज कर रहा है आंखों से नजारा कर रहा मजा मिलता है, एक काम है जिसमें मजा नहीं मिलता, मजा किरकिरा जाता है, उसका नाम रोजा है। तीसरे नमूने को जरा ध्यान रखिएगा, खुदा खाता नहीं है,
खुदा पिता नहीं है, खुदा को बीवी बाल बच्चे की जरूरत है। लेकिन खुदा का बंदा जब रोजा रखता है तो खुदा की नकल उतार रहा है, अरे खुदा जैसे तू नहीं खाता वैसे मैं नहीं खा रहा हूँ, जैसे तू नहीं पीता वैसे मैं नहीं पीता, जैसे तुझे बीवी कहा देना नहीं हमें भी बीवी कहा देना। चौथे रखने को जरा ध्यान रखिएगा, बहुत खूबसूरत मुताला आपकी खिदमत और आपके हवाले किया जा रहा है, ध्यान से सुनिएगा। खुदा ने कहा कि रोजा मेरे लिए, नमाज भी उसके लिए, नमाज भी उसके लिए, हज भी उसके लिए, ज़कात भी उसके लिए, सब खुदा के लिए। तो खुदा ने स्पेशल क्यों कहा कि रोजा मेरे लिए है? इसका मतलब यह है कि नमाज का बदला फरिश्ते देंगे, फरिश्ते के हाथ से मिलेगा, रोजे का बदला खुद खुदा है, खुदा के हाथ से मिलेगा, इसलिए कहा रोजा मेरे लिए। नुक्ते की बात को ध्यान रखिए, आदमी गुनाह क्यों करता है रमजान के महीने, जबकि रोजा रखने की वजह से गुनाह नहीं होना चाहिए। गुनाह क्यों होता? तीन वजह से गुनाह होता है। बड़ा शैतान कैद होता है, छोटा शैतान आजाद होता है। छोटा शैतान भगाता है आदमी से गुनाह होता। दूसरी वजह, बड़ा शैतान भी कैद होता, छोटा शैतान भी कैद होता, ये जो शैतान का बाप है नफ्स, ये आजाद रहता है, इसकी वजह से गुनाह होता। तीसरी वजह गुनाह क्यों होता है? गुनाह नफ्स के असर की वजह से होता। आपने देखा होगा भाती है, भाती चल रही है, लोहा बीच में डाला जाता आग में, जब वो लोहा गर्म हो जाता लाल होता तो पानी में डाल दिया छंड से बोलता लाल लोहा भाती में बिल्कुल सुर्ख हो गया, उसको पानी में डाला जाता छंड से बोलता। तो जब पानी से लोहा निकाला जाता, हाथ रखा जाता तो गर्म होता, गर्म रहता कि नहीं रहता? तो 11 महीना गुनाह में गुजर गया, इसलिए रमजान आने के बावजूद भी गुनाह हो रहा है। अब राज की बात बता रहा हूं, हम तौबा रोजा क्यों नहीं रखते? रोजा ये छोटे छोटे बच्चे रख लेते हैं, लेकिन बच्चे का बाप रोजा क्यों नहीं रखता, बहाना क्यों बनाता? मैं राज बता रहा हूं, तीन वजह से हम लोग रोजा नहीं रखते। हिम्मत हार करके बैठ गए 15 घंटे का रोजा होगा, बाप से भी नहीं मिली, जल्ले तू जलाल तू इस बला का काल, हथियार डाल करके बैठ गया। मैं इस हिसाब से पूछना चाहता हूं, अगर रोजा इतना भारी है तो छोटा बच्चा कैसे रखेगा? दूसरी बात, आप सही खा करके रोजा रखते, पेट में दाना पानी 10 बजे दिन तक है, आपने गुसल कर लिया, दोपहर तक रोजा का एहसास नहीं हुआ, असर के बाद रोजा शुरू हुआ और मगरिब तक रोजा खत्म हो गया, बताइए आसान है कि नहीं? हिम्मत करने पर आसान। दूसरी वजह, हम रोजा क्यों नहीं रखते? बेअदबी की वजह से, बेवकूफी की वजह से। मिसाल दे रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा, खुदा को भूखा मार करके क्या मिलता? खुदा को भूखा मार करके क्या मिलता? मैं रोजा में भूखा रहूंगा, मुझसे मारा नहीं जाता। रोजा वो रखे जिसके घर दाना नहीं है, रोजा नहीं रखना है मत रखिएगा, लेकिन हाथ जोड़ करके करते बेअदबी मत कीजिएगा, ईमान चला जाए। तीसरे नमूने को जरा ध्यान रखिए, रोजा आदमी क्यों नहीं रखता? बहाना बनाता। अभी शाबान का महीना खत्म हो रहा है, रमजान आ रहा है, एक कोटनी दवाई का नहीं है, समझी को दिखाने के लिए मैं तो बीमार, प्रेशर है, शुगर है, सब कुछ हो रहा है, बाईपास हो रहा है, बाईपास सब कुछ जा रहा है, ये दिखाने के लिए। बताइए, सबसे चोरी है खुदा से चोरी है, सबसे धोखा है खुदा से धोखा नहीं चलेगा। एक आदमी था, रमजान के महीने में रोजा नहीं रखता था, बीवी से कहता था मैं रोजे से, बच्चा से कहता था मैं रोजे से, जब उसको प्यास लगती थी लुंगी लेकर के दरिया में डुबकी मारता, मुंह खोल देता था जम करके पानी पी लेता, खाना का भी हिस्सा पानी का भी हिस्सा, ऊपर आकर के इकरार करता था, कचड़ी फुलौरी घुगनी जम करके खाता, 99 दिन चोर के एक दिन कटवा लेता। एक दिन इत्तेफाक से जैसे ही डुबकी मारा, टंगड़ा मछली मुंह में घुस गई, डुबकी लगाता था पानी पीने के लिए मुंह खोल देता था, 99 दिन चोर के एक दिन न चित कर सके नफ्स के पहलवा को, न चित कर सके नफ्स के पहलवा को, कभी हाथ पाओ डाले, बड़े मौजी को मारा नफ्स अमारा को कर मारा, कहा वो शेर न मारा तो क्या मारा, गया शैतान मारा
अगर लाखों बरस सजदे में शर्मारा तो क्या मारा, अगर लाखों बरस सजदे में शर्मारा तो क्या मारा। आपका रमजान कबूल होगा, पूरा साल कबूल हो जाएगा, आपको अल्लाह दुनिया की सरबुलंदी देगा, आखिरत की सरबुलंदी देगा। रोजे की हिफाजत करेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह, सुख करके पानी पी लेंगे, हाथ उठाइए इंशाल्लाह।